બે દિવસ થી યાત્રિકો ફસાયા છે રજિસ્ટ્રેશન કર્યું હોવા છતાં યાત્રિકો ફસાયા હોવાની જે માહિતી છે અત્યારે સપાટી પર આવી છે રસ્તા પર વાહનોની લાંબી લાંબી લાઈનો વાહનોમાં બેસી રહેવા માટે યાત્રિકો મજબૂર બન્યા છે રજિસ્ટ્રેશન કરાવ્યું હોવા છતાં પણ કેમ તકલીફો પડે છે તેવો યાત્રિકોનો પ્રશ્ન છે ત્યારે ખાવા પીવા અને રહેવા ઉપરાંતની કોઈ પણ પ્રકારની મદદ यात्रिकों ने नथी मड़ी रही यहाँ तीन चार घंटे से खड़े हुए हैं सुबह आठ बजे से निकले सात बजे से छह बजे से निकले हुए हैं यहाँ आने तक हमको डेढ़ बजे डेढ़ से यहाँ तक करा चार बजे हुआ हुआ तब तक खड़े हुए हैं हमको यहाँ कोई फैसिलिटी नहीं मिल रही है पानी भी नहीं मिल रहा है बैठने की जगह भी नहीं है पार्किंग की जगह प्रॉपर नहीं है पार्किंग कराया अगर पार्किंग है हम ऐसे सरकार को ऐसे पूछना चाहते हैं कि रजिस्ट्रेशन हमारा किया है तो रजिस्ट्रेशन किया है तो हमको क्यों फैसिलिटी नहीं मिल रही है कहाँ हमारा रजिस्ट्रेशन रे, मत करो हम गुजरात से आए हैं चालीस पचास हज़ार रुपया खर्च के यहाँ तक पहुँचे हुए हैं हमको कोई दर्शन नहीं होता है तो दर्शन करने आए तो, तो फ़ायदा क्या है हमको नाम क्या आपका मनीष गांधी है नडिया से बोल रहा हूँ मैं जो है राधे श्याम ट्रैवल्स से बुकिंग करा के आया हूँ अहमदाबाद से मगर हमको यहाँ पे कोई फैसिलिटी नहीं और जो कोई फैसिलिटी नहीं मिली और पुलिस वाले ऐसे बोले वो अपने आप अपनी फैसिलिटी कर लो हम कहाँ से करेंगे और दूसरा आर टी ओ पासिंग का पैसा भी गाड़ी का ले हम ऋषिकेश से आए दिल्ली उतरे दिल्ली से ऋषिकेश आए ऋषिकेश से हमारी गाड़ी अंदर उत्तराखंड में ऋषि तो वहाँ आर टी ओ पासिंग का पैसा भी ले लेते गाड़ियाँ आनी है जानी है आपको पता है इतना रजिस्ट्रेशन हुआ है आर टी ओ का पैसा भी लियो रजिस्ट्रेशन का पैसा भी लियो और फैसल के नाम तो जीरो और क्यों गुजरात की पब्लिक को ऐसा दिक्कत है गुजरात में ऑल ओवर वर्ल्ड की पब्लिक आती है यहाँ पे कैनेडा से हमारे पीछे हमारे सगे वाला है वो भी उसे हुए और तो आर्टियों पास ही कब है अभी नहीं हो रही है गाड़ी उसी के साथ क्यों ऐसा कर रहे हो मेरे साथ